الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين وقال النبي صلى الله عليه وسلم الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت قرآن مجید کی آیت اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پڑھی ہے اللہ تعالیٰ صحیح طرح سے بات کہنے کی سننے کی سمجھنے کی اور عمل کی توفیق عطا فرمائے. آواز آپ لوگوں کو صحیح آ رہی ہے کیا؟ کیونکہ اسپیکر کی سیٹنگ کچھ تبدیل لگ رہی ہے, صاف نہیں ہے نا آواز پہلے سے. اچھا صحیح ہے. کئی ہفتوں سے ایک تو وضاحت تھوڑا سا بیان لیٹ شروع ہو رہا ہے. جی ہاں آپ صحیح کر دیں اگر بیس زیادہ ہوا ہوئے. صحیح کہہ رہے ہیں, بیان تھوڑا سا لیٹ ہو گیا, کوئی مہمان آ گئے تھے اچانک ملنے کے لیے. یہ وضاحت اس لیے ضروری ہے کہ اگر پانچ منٹ لیٹ ہوئے تو اگلی دفعہ پھر آپ لوگ پانچ منٹ لیٹ ہو جائیں گے, پھر پیچھے لانا مشکل ہوتا ہے. جتنا آگے چلتے جانا پھر دوبارہ ریورس کرنا مشکل ہوتا ہے, تو تھوڑا سا پہلے آیا کریں. جی تو کئی ہفتوں سے جو بیان چل رہا ہے وہ یہ بیان چل رہا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے الکیس من دان نفسہ. یہ حدیث کا ابھی تک میں نے ترجمہ نہیں کیا, اس کی تمہید ہی میں دو تین ہفتے لگ گئے ہیں. اس حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عقل مند کی تعریف کی ہے. عقل مند کسے کہتے ہیں؟ تعریف کا مطلب اس کو ڈیفائن کیا ہے, اس کی ڈیفینیشن بیان کی ہے. جو لوگ مذہب کو ماننے والے ہیں, جو مذہب کو فالو کرتے ہیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ انسان عقل سے فیصلہ اس وقت کرے گا جب اللہ کا حکم اس کے سامنے نہ ہو, پھر وہ عقل سے فیصلہ کرے گا کہ کیا صحیح ہے کیا غلط ہے. جہاں اللہ اور اس کے رسول نے بتا دیا کہ صحیح کیا ہے اور غلط کیا ہے, تو وہاں آپ کو خود سوچنے کی اجازت نہیں ہے. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ کیونکہ اللہ سے بڑھ کر کوئی نہیں ہو سکتا. اور جو غیر مسلم ہیں, غیر مسلم, ان سے ہمارا جو بنیادی اختلاف ہے وہ کیا ہے؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ فیصلہ کہ کیا اچھا کیا برا یہ ہم خود کریں گے فیصلہ, اس میں ہم گاڈ سے نہیں پوچھیں گے, اللہ سے نہیں پوچھیں گے, یہ فیصلہ ہم خود کریں گے کہ کیا اچھا ہے اور بولو بھائی کیا برا. اسی پہ پورا یعنی جو دنیا میں ایک فکری جنگ ہے وہ سب اسی پہ چل رہی ہے. ہم داڑھی رکھ لیتے ہیں, گورے داڑھی رکھنے کو برا سمجھتے ہیں. بعض مرتبہ آپ دیکھیں جو کمپنیاں ہیں گوروں کی بڑی بڑی, اس میں داڑھی کی وجہ سے آپ کو جاب نہیں ملتی. کہتے ہیں یہ اچھا نہیں ہے, ہم چاہتے ہیں ہمارے ہاں اچھے لوگ آئیں, یہ عجیب سا بندہ آ رہا ہے. لیکن مسجد میں آپ کو بغیر داڑھی کے جگہ نہیں ملے گی مصلے پہ. جب مسجد کمیٹی کم از کم بر صغیر میں یہ الحمدللہ بغیر داڑھی والے کو امامت کے لیے نہیں رکھا جاتا, یو اے ای میں رکھا جاتا ہے.
لیکن اصل مسئلہ کیا ہے، صحابہ تابعین تبع تابعین میں بغیر داڑھی کے امامت کا تصور ہی نہیں تھا، تو اب اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر میں اچھا کون ہے؟ داڑھی اچھی چیز ہے، اچھا ہونا تو ایک بات کی چیز ہے، یعنی داڑھی ایک اچھا عمل ہے، باقی داڑھی رکھ کے وہ برا ہے تو ایک، اور برائیوں کی وجہ سے برا ہو تو ایک الگ بات ہے، اور ایک آدمی داڑھی نہیں رکھے مگر اس میں کوئی دوسری اچھائیاں ہوں تو ایک الگ بات ہے، تو اچھا کون برا کون یہ کہنا مناسب نہیں، بلکہ اچھا عمل کیا اور برا عمل کیا۔ تو ہم سب سے پہلے قرآن و سنت کو دیکھتے ہیں، ہم سب سے پہلے کہاں دیکھتے ہیں؟ بولو بولے، یہ بیان نہیں ہے، میں یہاں بیان کرنے بیٹھتا ہی نہیں، میں سبق پڑھانے بیٹھتا ہوں۔ تو ہم سب سے پہلے کسی چیز کو اچھا قرار دینے کے لیے کہاں دیکھیں گے؟ قرآن و سنت، اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا۔ جس کام کو کہہ دیا اچھا، اب ہم نے سوچنے کا دروازہ بند کر دیا، بھائی اس پہ تو غور ہی نہیں کرنا، یہ تو طے شدہ ہو گئی بات۔ اور غیر مسلم کیا کہتا ہے؟ کہ نہیں، اللہ اور اس کا رسول کیا ہے چھوڑو، ہم جو کہیں گے وہ اچھا ہے اور ہم جس کو برا سمجھے وہ برا ہے، تبھی وہ قانون سازی اپنے حساب سے کرتے ہیں، اخپل طریقے سے چلتے ہیں، وہ اخپل طریقے سے۔ جس چیز کو اللہ نے اچھا کہہ دیا، جس چیز کو برا کہہ دیا، اس کے آگے ہمیں حکم ہے کہ ہم ہتھیار ڈال دیں۔ اس کی ایک مثال، جب سود کو حرام قرار دیا گیا، سود کو حرام قرار دیا، تو مشرکین مکہ نے ایک اعتراض کیا، انما البیع مثل الربا، البیع سے مراد بعض مفسرین کے نزدیک قسطوں کا کاروبار ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ کسی چیز کی کیش قیمت سستی ہوتی ہے اور قسطوں پہ وہ چیز مہنگی ہوتی ہے، قسطوں پہ چیز اکثر مہنگی ہوتی ہے۔ اکثر لوگوں کے فون آتے ہیں، حضرت بائک خریدنے، گاڑی خریدنے، کیش پہ اتنی ہے، قسطوں پہ 2 لاکھ، مہنگی انسٹالمنٹ پہ جو ہے نا مہنگی ہو جاتی ہے چیز، کیا یہ جائز ہے؟ لوگ یہ مسئلہ پوچھتے کیوں ہیں؟ اس لیے کہ انہیں یہ عمل سود جیسا لگتا ہے، ورنہ کوئی آدمی خریداری کر رہا ہو، جو عام طور پہ خریداری، آٹا خریدتے ہوئے کیش پہ تو کسی نے نہیں پوچھا، یا کیش پہ گاڑی خریدتے ہوئے تو کبھی کوئی نہیں پوچھتا کہ میں 5 لاکھ کی گاڑی خرید رہا ہوں کیا یہ جائز ہے، کوئی نہیں پوچھتا۔ اس لیے کہ اس کو پتا یہ اگر جائز نہیں ہے تو مولوی صاحب گاڑی میں پھر کیوں گھوم رہے ہیں، وہ بھی تو انہوں کو کہیں سے خریدی ہوگی نا انہوں نے۔ جہاں معاملہ جاتا ہے قسطوں پہ تو لوگ فون گھمانا شروع کر دیتے ہیں، اور آج کل ہم نے فون اٹھانا چھوڑ دیا ہے، اس کی اب ٹائمنگ طے کروں گا، ابھی تک سوچ رہا ہوں کون سا ٹائم دوں لوگوں کو، تو اس لیے بھی ڈیلے کرتا چلا جا رہا ہوں، کو ایک تاکہ ایک جب ٹائم دیں تو پھر موت تک اسی پہ قائم رہے، اس لیے میں نے فون اٹھانا چھوڑ دیا۔ تو کیوں پوچھتے ہیں؟ ان کو یہ عمل کیسا لگتا ہے دیکھنے میں؟ سود جیسا، کہ بھئی دیر سے پیمنٹ کی وجہ سے پرائس بڑھ رہے ہیں۔ بالکل یہی اعتراض مشرکین مکہ کو بھی ہوا تھا، وہ یہ کہتے تھے کہ انما البیع مثل الربا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ جو قسطوں کا کاروبار ہے، البیع سے مخصوص بے مراد ہے، یہ بھی تو سود جیسا ہے، تو اس کو بھی تو حرام کہیں، اس میں بھی تو لیٹ پیمنٹ کی وجہ سے کسی شے کی قیمت بڑھ جاتی ہے، یہ کیا بات ہے کہ یہ حلال ہے اور وہ حرام؟ یہ تو عجیب سی بات ہے، جس کو پنجابی میں کہتے ہیں اے کوئی گل تو نینا ہوئی، پنجابی میں کہتے ہیں نہیں کہتے، وہ میں نے واقعہ سنایا تھا نا ایک دفعہ، پنجاب میں ایک صاحب نے ہم پہ اعتراض کیا تو بار بار وہ کہتے اے کوئی گل تو نینا ہوئی، تو اعتراض کیا تھا وہ تو میں بھول گیا، لیکن یہ جملہ بڑا اچھا لگ رہا تھا ان کا مجھے، اے کوئی گل تو نینا ہوئی۔ تو مشرکین نے بھی اعتراض کیا اور کہنے لگے اے کوئی گل تو نینا ہوئی، تو قرآن نے اس کا جواب دیا کہ اے کوئی گل ہوئی، ٹھیک ہے، اے بھی کوئی گل ہے، اے بھی کوئی گل ہے، وہ گل اے ہے
کہ احل اللہ البیع وحرم الربا، کیا خوبصورت جواب دیا ہے کہ تم جو یہ کہہ رہے ہو کہ قسطوں کے بزنس میں اور سود میں کوئی فرق نہیں ہے، اللہ نے جواب کیا دیا کہ یہ فرق ہے کہ اس کو اللہ نے حلال قرار دیا اور اس کو اللہ نے حرام قرار دیا، یہ بہت بڑا فرق ہے، اور مزید کون سا فرق چاہیے تمہیں؟ کیا اللہ کے پاس یہ اتھارٹی نہیں ہے کہ وہ اپنے بندوں کے لیے جس چیز کو چاہے حلال کر دے اور جس چیز کو چاہے حرام کر دے؟ اگر اللہ کو بھی اپنے کام کی ریزن بتانا ضروری ہے کہ میں نے یہ کیوں کیا، تو پھر اللہ میں معاذ اللہ نقل کفر کفر نباشت، اور تمہارے ملازم میں معاذ اللہ کیا فرق ہو گیا پھر؟ آپ کا ملازم، آپ کا نوکر اگر کوئی کام کرتا ہے تو اس کی ریزن بتاتا ہے نا، میرا خیال ہے آپ لوگ کیا نہیں بتاتا ہوگا بھائی، تو بول تو دیا کریں ہاں، یہ گردن ہلا دیا کریں۔ آپ کا جو باس ہے، جب کوئی آپ کام کرتے ہو آفس میں، کوئی الٹا سیدھا کام کیا، کوئی یہاں کا وہاں کر دیا، وہاں کا سیٹنگ جب چینج کر دیا آپ نے، باس آئے ہیں صبح صبح آفس، تو پہلے کرسی وہاں رکھی تھی اب ادھر رکھ دی آپ نے، تو پوچھتا ہے بھائی کیوں؟ تو آپ بتائیں گے سر یہاں سے ہوا، وینٹیلیشن اچھی ہے یہاں پہ، یہاں قریب میں واش روم تھا تو اچھا نہیں تھا تو میں نے تھوڑا سا یوں کر دیا۔ اگر وہ معقول وجہ بیان کی بہت اچھی بات ہے، نا معقول کہے گا یار تمہاری کھوپڑی گھومی ہے، تمہارا دماغ خراب ہے، یہ کوئی غلط تو نہیں نہ ہوئی، وہ یوں کہے گا۔ آپ جواب میں پھر یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ کوئی غلط ہوئی کیونکہ میں نوکر ہوں، میں اپنی مرضی سے جو چاہے کروں، آپ یہ نہیں کہہ سکتے۔ اللہ کہہ سکتا ہے کیونکہ اللہ مالک ہے، تو اللہ نے کیا کہا؟ یہ جائز ہے کیونکہ میں نے جائز کہہ دیا، یہ ناجائز ہے کیونکہ میں نے ناجائز کہہ دیا۔ البتہ یہاں ایک مسئلے کی بات، بیان کو درمیان میں چھوڑ کے میں ایک بات بتا دوں کہ قسطوں کا کاروبار جائز ہونے میں ایک شرط ہے کہ آپ ایک گاڑی خریدنے گئے، اس گاڑی کی قیمت ہے 10 لاکھ، اور انسٹالمنٹ پہ وہ آپ کو مل رہی ہے 12 لاکھ کی، تو یہ اسی مجلس میں طے ہو جانا چاہیے کہ آپ نے قسطوں پہ خریدنی ہے یا کیش پیمنٹ پہ خریدنی ہے، اور پھر اس وقت جو قیمت طے ہو گئی اس میں رد و بدل کی اجازت نہیں ہے۔ آپ نے، آپ کی جو ہے نا بارگیننگ ہو رہی ہے، اس سے سودے بازی ہو رہی ہے، یہ 10 لاکھ کی کیش پہ ہے، 12 لاکھ کی انسٹالمنٹ پہ ہے، آپ نے کہا ٹھیک ہے ہمارا سودا پکا، اگر میں ابھی پیسے لے آیا تو 10 لاکھ دے دوں گا، اور اگر ابھی نہیں لایا تو میں پھر 12 لاکھ دے دوں گا، یہ جائز نہیں ہے۔ خوب سمجھ لیں، قسطوں کے کاروبار میں آج کل بہت ہو رہے ہیں، تو تھوڑا سا دائیں بائیں کرنے سے حلال کا حرام بن جاتا ہے۔ 3 صورتیں بنتی ہیں کہ یہ والی بھی ناجائز جو میں نے ابھی بتائی، کہ بھائی آج لے آیا تو 10 لاکھ، اور کل لے آیا تو، ابھی طے کرو 10 پہ خرید رہے ہو یا 12 پہ، اس میں تبدیلی نہیں ہو سکتی۔ ایک صورت تو یہ بھی حرام ہے۔ دوسری صورت یہ بنے گی کہ آپ نے طے کر لیا ٹھیک ہے یہ 12 لاکھ کی خرید رہا ہوں میں قسطوں پہ، کیا طے کیا آپ نے؟ 12 لاکھ کی۔ ایک ہفتہ گزرنے کے بعد آپ کو خیال آیا، آپ نے کہا کہ اگر میں ابھی پورے پیسے دے دوں تو 10 میں چھوڑ دو گے مجھے، کیا خیال ہے؟ طے تو 12 ہوئے ہیں لیکن یار کچھ کر لو۔ اس نے سوچا کہ ابھی کیش آ رہا ہے تو 2 پہ میں چھوڑ دیتا ہوں یا 1 چھوڑ دیتا ہوں، یہ چھوڑنا بھی سود کہلائے گا۔ سمجھ میں آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی؟ اب نہیں ہو سکتا۔ اب اگر وہ ویسے ہی 1 لاکھ معاف کر دے یا 2 لاکھ معاف کر دے، وہ جائز ہے۔ اس بیس پہ معاف کرنا کہ جلدی دے دو گے تو ڈسکاؤنٹ دے دوں گا، جلدی نہیں دیا تو ڈسکاؤنٹ نہیں ملے گا، اس بیس پہ اگر کر دیا تو یہ بھی کیا بن جائے گا؟ سود۔ اور تیسری صورت ناجائز ہونے کی، یہ 3 صورت میں کوشش کر رہا ہوں، آپ دعا کریں، وقت نہیں مل رہا، مجھے میسج بھیج بھیج کے نہ یاد دلاتے رہا کریں۔
एक वर्कशॉप करवाऊंगा ताजिरों को, हर आदमी को तिजारती लेन देन कुछ ना कुछ तो वास्ता पड़ता है, कुछ बड़े ताजिर होते हैं कुछ छोटे ताजिर होते हैं, उसमें दो तीन दिन का टाइम रख के ना आपको टाइम निकाल के डिजिटल सहरोजा लगाना पड़ेगा। एक सहरोजा तो तबलीग वाले लगाते हैं जिससे आप रूहानियत सीखते हैं, एक आजकल जरा टेक्निकल किस्म के सहरोजे भी आ रहे हैं, ठीक है ना। देखो तबलीग में जब आप निकलते हो तीन दिन के लिए, उसमें भी वही फजाइल अमाल सुनते हो तो अपनी मस्जिद में सुनते हो, लेकिन बरकात में जमीन आसमान का फर्क होता है कि नहीं होता, क्योंकि आपने अल्लाह के लिए अपने वक्त को फारिग किया। तो ऐसे ही इल्म सीखने के लिए अगर आप अपने घर को छोड़ते हैं और वक्त निकाल के आते हैं तो उसकी बरकात अलग होती है। फोन पे मसला पूछ लेना, घर में कंबल पे लेटे लेटे टीवी देख रहे हो, ख्याल आया चलो मौली साहब से पूछूं कि ड्रामे में जो इसने हीरो ने जो हीरोइन को तलाक दी है ये हुई है कि नहीं हुई है, वहीं से फोन मिलाया। ये तो ऐसे आजकल मसले क्यों पूछते हैं, बहस छिड़ गई, पान पे लड़ाई हो गई, गुटके पे लड़ाई हो गई, तो मसला पूछ रहे बैठे बैठे बहस बराए बहस। और एक होता है अपने वक्त को निकाल के आप इल्म सीखने के लिए आए। तो तिजारत में बड़ी गड़बड़े हो रही है आजकल, मार्केटों में सूदी लेन देन बहुत ज्यादा हो रहा है और मार्केटों वालों को पता नहीं होता, क्योंकि उनको सूद के मसाइल आते ही नहीं है। तो इसलिए दुआ करें ये जल्दी हो जाए, ताकि और फिर इंशाल्लाह कोशिश ये होगी कि जितने अफराद उस वर्कशॉप में शरीक होंगे, ये ख्वातीन के लिए भी हम इंतजाम करेंगे बापरदा, कि जितने ख्वातीन या हजरात होंगे फिर आगे वो दूसरों को सिखाएंगे। कुछ मसाइल तो ऐसे हैं ना, पूरा आलिम भरे के लिए बनना जरूरी नहीं है, कुछ कुछ चीजों में आपको महारत होनी चाहिए। बहुत आसान है, इतने मुश्किल मसाइल नहीं है तिजारत के, लेकिन दीन तो कामिल जब ही बनेगा जब इबादात पे भी उबूर हो और मुआमलात पे भी। तो तीसरी शर्त क्या है, तीसरी जो नाजायज सूरत है किस्तों के कारोबार में, वो ये है कि आपने तय कर लिया कि मैं 12 लाख में ये गाड़ी खरीद रहा हूं इंस्टॉलमेंट पे, उसने ये शर्त लगा दी कि देखो अगर तुमने 2 साल के अंदर ये किस्तें अदा नहीं की तो ये 12 के 12.5 हो जाएंगे, ये भी क्या बन जाएगा, सूद बन जाएगा। तो किस्तों के कारोबार में 3 सूरतें हराम हैं, 1 सूरत जायज है, 4 कुल कंडीशन बनती हैं, कुल 4 सूरतें बनती हैं। तो हराम सूरतें दोबारा रिपीट कर देता हूं जल्दी जल्दी, यार जरूरत नहीं है कर दूं जल्दी जल्दी कर देता हूं, कि आपने 10 लाख की गाड़ी खरीदी, नहीं अभी डन नहीं किया, आपने कहा कि ठीक है कल अगर ले आया तो 10 दे दूंगा, नहीं लाया तो समझो कि मैंने 12 की खरीद ली, ये भी नाजायज है। आपने 12 की खरीदी लेकिन आप पहले पेमेंट ले आए, आपने कहा कि थी तो 12 की मगर अगर मुझे डिस्काउंट देते हो तो मैं जल्दी पूरी पेमेंट कर देता हूं, तो वो डिस्काउंट चाहे 1 रुपए का भी हो वो भी जायज नहीं है। और तीसरी सूरत ये बनेगी कि आपने उसने ये शर्त लगा दी कि अगर आपने वक्त पे अदा नहीं की तो ये बढ़ जाएगी, तो ये जुर्माना हो जाएगा, ये भी नाजायज है। और जुर्माने से एक और मसला समझ लें कि इस्लाम में जिस्मानी सजाएं हैं, माली जुर्माना इस्लाम में जायज नहीं है, समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे। माली जुर्माने की शरीयत में इजाजत, इस्लाम दूसरे के माल के मामले में बहुत हसास है, बहुत हसास। ला यहिल्लु मालु मरीम मुस्लिमिन इल्ला बिकीबी नफसिम मिन्हू, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि किसी मुसलमान का माल उसकी दिल की मुकम्मल खुशी के बगैर हलाल नहीं है। देखो अजीब अल्फाज हैं, ये नहीं फरमाया कि उसकी रजा के बगैर हलाल नहीं है। बाज दफा इंसान जबान से कहता है मैं राजी हूं, दिल में नहीं होता वो। आपने किसी को कह दिया यार मेरी दावत करो यार, उसका दिल तो नहीं चाह रहा लेकिन उसे ख्याल आया कि इतना मैं खा चुका हूं इनका, अगर मैंने नहीं की इनकी तो क्या कहेंगे। बहनें अपने भाइयों से विरासत मांगती हैं, आमतौर पे नहीं मांगती, दिल में होता है लेकिन जबान से क्या कहेंगी, नहीं भाई हमें नहीं चाहिए। उनको पता है कि अगर मांगी तो बेशरम कहलाएंगे। क्या ख्याल है, सिर्फ एक मौका ऐसा है जिसमें इंसान
मुकम्मल दिल से जबान को हिलाता है खुशी खुशी, वो है कबूल है। जब निकाह हो रहा होता है ना, पहली मर्तबा इसने जो जबान से वो लफ्ज कहा होता है जो बिल्कुल दिल की खुशी से, तलाक भी दिल की खुशी से नहीं देता, बाज दफा ऐसी मजबूर होकर गुस्से में जज्बाती होकर दे देता है। सिर्फ एक मौका है उस वक्त जब कबूल है बोलने का लफ्ज आता है, दिल की खुशी से कहता है कबूल है, हालांकि उसको पता नहीं है कि उसने क्या कहा है। तो बहनें भाइयों से विरासत नहीं लेती, इसलिए नबी ने यहां जबान का एतबार नहीं फरमाया। तीबी नफ्स, नफ्स कहते हैं दिल को, दिल की खुशी, ऐसे कराइन हो। अब सवाल पैदा होता है भाई दिल में तो अल्लाह के अलावा कोई भी नहीं झांक सकता, तो भाई हम दिल में झांक नहीं सकते, मगर ऐसे हालात ऐसे कराइन होते हैं जिनसे हमें अंदाजा हो जाता है कि ये दिल से कह रहा है या ऊपर ऊपर से कह रहा है। अगर आप में के दिल में अल्लाह का खौफ है तो आप उस मौके पर खुद बखुद ही अंदाजा लगा लोगे। एक आदमी आपको वैसे ही दावत दे रहा है, यार आओ कभी हमारे, और पीछे पड़ गया आपके, इसकी अलामत है कि ये दिल से दे। दूसरा इसमें माल, माल का भी दखल है। एक आदमी बहुत मालदार है, उसके लिए दावत करना मुश्किल नहीं है। इसी तरह बहन जब विरासत मांग रही है दिल की खुशी से, सॉरी बहन विरासत नहीं मांग रही और माफ कर रही है जबान से कि मैंने माफ किया, क्या ये दिल से माफ किया है, इसकी अलामत क्या है? आप उसको उसका हिस्सा दे के देखो। आप बोलो तुम्हारे 1,20,00,000 रुपए बनते हैं, ये है चेक, अपने अकाउंट में डलवा लो। अगर अकाउंट नहीं है तो मैं तुम्हारा अकाउंट खोल के दे रहा हूं, उसमें ट्रांसफर कर लो। बास गांव की देहाती औरतें होती हैं, उनको अकाउंट ही का पता नहीं होता, उनको नहीं पता अकाउंट में पैसे जाने के बाद निकालना कितना आसान होता है, पता नहीं क्या पेचीदगी है। तो उनको एक दफा चेक पकड़ाओ और बोलो ये बैंक में जाके जो लिखोगी निकल आएगा, इस चेक पे जो लिखोगी निकल आएगा। तो उसने मिसाल के तौर पर 10,000 लिखे, अब वो जब चेक लेके गई 10 आ गए एकदम, तो उसके बाद देखो वो माफ करती है या नहीं करती। कोई भी नहीं माफ करता। एक साहब ने मेरा बयान सुना विरासत के बारे में, 50,000 बहन का हिस्सा बन रहा था, बहुत पुरानी बात है ये, 1990 की बात है, मैं बयान बचपन से ही कर रहा हूं, हकीकत बता रहा हूं, मैं बहुत बचपन से बयान कर रहा हूं। मैं एक दफा, मुझे याद है कि मेरे बयान में छोड़े अपने किस्से नहीं सुनाने चाहिए इंसान को, तो मैंने बयान किया विरासत के बारे में, तो एक साहब आए, मैं इसलिए बचपन का बता रहा हूं कि आप मुझे बहुत पुराना ना समझें, ठीक ये ना समझे यार, 1990 में ये इतने बड़े थे कि बयान कर रहे थे, तो अब तो ये उनके जमाने की तो ट्रेनें बंद हो गई होंगी, अब तक इंजन बंद हो गए होंगे, इतने पुराने नहीं है भाई। तो एक साहब ने आके मेरा बयान सुना, मैंने कहा भाई बहन को पैसे दे के वापस ले लो। उस वक्त बहन का हिस्सा बन रहा था 50,000 रुपए। अगले दिन आए मेरे पास, कह रहे हैं हजरत आपकी बात बिल्कुल सही निकली, हम भाइयों ने मशवरा किया था, बहनों ने कहा हमें नहीं चाहिए, मैं उसी दिन आपका बयान सुन के गया था, मैंने भाइयों से कहा यार अल्लाह का खौफ करो, मैंने अपने तौर पे चुपके से बहन को 50,000 पकड़ा दिए, तुम्हारा ये हिस्सा बन रहा है और तुम अब वापस कर दो, माफ कर दो। उसने कहा नहीं, मेरे बच्चे हैं तो मेरे तो ये है, तो मेरा तो फला है, तो मेरा तो यूं है। इसलिए अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया, तीबे खातिर, खातिर भी दिल को कहते हैं, नफ्स भी दिल को कहते हैं, दिल की खुशी कराइन से पता चल जाएगा। इसलिए मैं ये कहता हूं कि जो मुख्तलिफ किस्म के मौके पर एक दूसरे को लेन देन का मामूल है, इसको खत्म कर देना चाहिए। मैं ये नहीं कह रहा कि जो भी दे रहा है इस मौके पर गिफ्ट दे रहा है वो दिल की खुशी के बगैर दे रहा है, लेकिन इसमें यह पहचानना बड़ा मुश्किल। किसी की शादी में जाते हैं तो लिफाफे में पैसे डालने पड़ते हैं, नहीं दो। मेरा घर वालों से यही झगड़ा रहता है कि भाई आप फला की शादी में गए थे उधर भी नहीं कुछ दिया, फला की शादी में गए थे उसको भी कुछ नहीं दिया, फला के बच्चा पैदा हो गया उसको भी कुछ नहीं दिया। हम कहते नहीं दे, हमने जब देना होगा तो अपनी खुशी से, बच्चा नहीं भी पैदा हो तो भी दे देंगे हम। हदिया देना हो चुपके से लिफाफे में डाल के दे दो,
ہمارے اکابر نے کیسی کیسی باتیں بیان کی. فرمایا ہدیہ دینے کا طریقہ یہ ہے کہ چپکے سے دیا جائے, لینے کا طریقہ یہ کہ سب کے سامنے وصول کیا جائے, کیونکہ یہ ہدیہ ہے صدقہ نہیں ہے. لہذا لینے والا اس میں اپنی ذلت کیوں محسوس کر رہا ہے؟ اگر وہ چپکے سے لینا چاہ رہا ہے اس کا مطلب وہ اپنی ذلت محسوس کر رہا ہے اس میں, تو پھر بھائی ذلت ذلیل بن کے کیوں لے رہے ہو کوئی چیز؟ نہیں لو, کھلے عام لو بھائی, ہے گفٹ دیا ہے. دینے والے کو چاہیے کہ وہ کوشش کرے کہ چپکے سے, کیوں؟ پبلک کو نہیں پتا. آپ سب کے سامنے ہدیہ دیں گے تو لوگ یہ سمجھیں گے کہ یہ انہی کے ہدیوں پہ پل رہے ہیں. چھوٹا بھائی اگر بڑے بھائی کو ہدیہ دے سب کے سامنے, اب ساری زندگی بڑا بھائی چھوٹے کو کھلاتا رہا پلاتا رہا, اس کا تو کوئی حساب نہیں ہے. چھوٹے نے بھرے مجمع میں سب کو 10,000 روپے لفافے میں ڈال کے پکڑا دیے, ایک دفعہ دے دیا, تو لوگ کیا سمجھیں گے؟ کہ یہ چھوٹا اپنے بڑے کو پال رہا ہے, اس میں بڑے کی بے عزتی ہے. ان چیزوں کا خیال کرنا چاہیے. البتہ بعض ہدایہ ایسے ہوتے ہیں کہ جو چھپا کے دینا ممکن نہیں ہوتا, چھپن چھپائی میں ہدیہ ہی رہ جاتا ہے, ایسا بھی ہوتا ہے بعض دفعہ. تو وہ یعنی ہر قانون ہر موقع کے لیے نہیں ہوتا, مقصد دیکھنا چاہیے, روح کیا ہے کہ سامنے والے کی عزت نفس مجروح نہ ہو, یہ اصل چیز ہے. باقی ضروری نہیں ہے کہ کسی کو آپ کچھ دے رہے ہو تو لوگ کیمرے لگا کے بیٹھے ہوئے ہوں ہر وقت, لیکن بعض مواقع ایسے ہوتے ہیں کہ سب کے سامنے دینے میں سامنے والے کی بے عزتی ہے. بعض مواقع خاص طور پہ رشتے داروں میں ایسا بہت ہوتا ہے کہ چھوٹا اگر بڑے کے ساتھ تعاون کرے بھری محفل میں تو اس میں بڑے کی بے عزتی کا خطرہ ہوتا ہے. لہذا اپنے بڑے بھائی وغیرہ کو یا ابا کو یا ایسے کسی کو ہدیہ دو تو چپکے سے پکڑا دیا کرو. میں اپنے والد صاحب کو دیکھتا تھا کہ ہماری دادی کو جب پیسے دیتے تھے تو چھپڑ میں دیتے تھے. جب بھی تنخواہ ملتی تھی سب سے پہلے ہماری دادی کو کچھ رقم دیا کرتے تھے اس سے آگے. اس وقت تو ہمیں اتنی سینس نہیں تھی, ہم چھوٹے بچے تھے, ہمارے بارے میں یہ خیال تھا ان کو کیا پتا, لیکن وہ دماغ کے گوشے میں بیٹھ گئی وہ چیز. اور دادی بھی چپکے سے ہی لیتی تھی. یہ چپکے سے اس لیے کہ آپ نے اپنی ماں کو گفٹ دے دیا سب کے سامنے تو سب سے پہلے اعتراض آپ کی وائف کو ہوگا. کس کو ہوگا بولو بھائی؟ انگلش میں وائف کہتے ہیں, اردو میں بیوی کہتے ہیں, عربی میں زوجہ کہتے ہیں, اہلیہ کہتے ہیں. تو ان کو سب سے اس وقت کچھ نہیں ہوگا, اس وقت کچھ نہیں ہوگا, اس وقت کہیں گی ماشاءاللہ, اللہ کرے سب بچے ایسے ہی ہو جائے. دل میں شیطان ایک تھوڑا سا ڈال دے گا, اسی وجہ سے ہمارے خرچے, بچوں کو مہنگے اسکول میں اسی لیے نہیں پڑھا رہے, سارے پیسے تو اپنی ماں کو لا کے پکڑا دیتا ہے. دل میں شیطان کو موقع مل جائے گا بدگمانی پھیلانے کے لیے. اس لیے اپنے ابا اما کو چپکے سے دیا کرو, اولاد کو ضرور بتایا کرو تاکہ جب آپ بوڑھے ہو جاؤ تو آپ کی اولاد بھی آپ کا خیال کرے. اس سے پتا چلا نہ ہر ایک کے سامنے چھپانا ہے نہ ہر ایک کو دکھانا ہے. یہ تھوڑا سا سوچ لینا چاہیے کس کو دکھانا ہے اور کس سے چھپانا ہے. تو بات یہ چل رہی تھی کہ مالی جرمانہ یہ بھی کیا ہے شریعت میں؟ حرام ہے. کیوں؟ اس لیے کہ آپ مالی جرمانے کا تو مطلب یہی ہے کہ سامنے والا دل کی خوشی کے بغیر دے رہا ہے. اچھا یہ لفافے وفافے جو شادیوں میں ہوتے ہیں نا یہ چھوڑ دیں, اور لوگ کہیں گے نا کنجوس ہے کچھ بھی نہیں دیا, کوئی بات نہیں, کسی اور موقع پہ کسی اور طریقہ سے دولہا کے ساتھ تعاون کر لیں. بعد میں ایک دھیلا بھی نہیں دیتے اس کو, ایک دھیلا بھی نہیں دیتے. اگر اس بیچارے کو ضرورت پڑ گئی کہ میرے یہاں ولادت ہے, میرے یہاں کوئی آپریشن کا بتا دیا, ڈاکٹروں کا تو کام ہی ہے, معذرت کے ساتھ یہ جو گائنی کے ڈاکٹر ہیں نا ان میں اور قصائی میں کوئی فرق نہیں ہے آج کل, یہ بھی چھری کانٹے لے کے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں. گائنی کے ڈاکٹر یاد رکھو, یہ جو آج کل آپریشن ہو رہے ہیں ہسپتالوں میں, میں ڈاکٹروں کے حوالے میں ان ڈاکٹروں کے نام نہیں لوں گا کیونکہ پھر وہ ان کے لیے مسائل کھڑے ہو جائیں گے. یہ بات حد تواتر تک پہنچ گئی ہے کہ ہسپتالوں میں جو ڈیلیوری کے کیس ہو رہے ہیں آپریشن کے, ان میں 99% ڈاکٹروں کی کمائی اور ہسپتالوں کا کی کمائی ہے, کیونکہ یہ اولاد کا ہونا یہ نیچرل ہے, نیچرل, اس میں آپریشن کی ضرورت نہیں پڑتی. جو چیزیں بھی نیچرل ہیں وہ نیچرل پروسیس سے ہی ہونی چاہیے. لاکھوں میں کوئی ایک بیمار ہو گیا تو چلو ہے, میرے تو ڈاکٹروں سے پڈے ہوتے ہیں اس پہ, ابھی کیا بتاؤں میں آپ لوگوں کو. ایک ڈاکٹر صاحب کہنے لگے ایکچولی ہماری خوراکیں ایسی ہو گئی ایکچولی, میں نے کہا بھینس بھی وہی
खुराक खा रही है, वो जो भैंस जो घास खा रही है वो यूरिया वाली घास है, उसके क्यों बगैर ऑपरेशन के नस्ल पैदा हो रही है, बिल्लियों के क्यों हो रही है, दुनिया के हर जानवर के, ये अजाब इंसानों पे क्यों आया हुआ है? तो ये अल्लाह का अजाब नहीं है, ये इन डॉक्टरों ने मुसल्लत किया हुआ है। और मेरे पास एक लेडी डॉक्टर की कॉल आई, उसने कहा मसला, डॉक्टर भी तो मसले पूछते हैं ना, उनसे पता चलता है हो क्या रहा है। लेडी डॉक्टर्स मसाइल पूछती हैं कि हम गायनी के हॉस्पिटल में हैं, हम अगर ऑपरेशन ना करवाएं तो अस्पताल का जो एक हदफ है कि हमने साल में इतना कमाना है, वो हदफ पूरा नहीं होता, तो जो डॉक्टर उस हदफ को पूरा ना करे उस डॉक्टर की छुट्टी हो जाती है। और इसमें किसी दीनी हॉस्पिटल, दीनी तंजीम का हो या दुनियावी हो, सब बराबर है। इसमें ये नहीं कि मौलवियों का अस्पताल है तो वो सही होता होगा, सब। जामियतुर रशीद ने एक हॉस्पिटल खुलवाया था, जब उसमें ये धंधे देखे तो जामिया ने वो बंद करा दिया, क्योंकि जामियतुर रशीद के भी कंट्रोल में नहीं आया वो। ऐसे ऐसे वाकये हुए कि डॉक्टर ने, लेडी डॉक्टर ने कहा कि ऑपरेशन के बगैर नामुमकिन है, वो गरीब लड़की ऑपरेशन नहीं कर सकती थी, तो वो बेचारा मजबूरी में निकला है और विलादत हो गई। ये सब नेचुरल प्रोसेस है, नेचुरल। इसमें इतना ज्यादा हवा ना बनाया करो डॉक्टरों को मुसल्ला, ये कोई बीमारी नहीं है कि डॉक्टर के पास जाओ। तो इसलिए बहुत इसका एक हल पता है कि अब आप अस्पतालों को तो बदल नहीं सकते, अब करें क्या? लोग कहते हैं फिर आप हल बताएं, कोई अस्पतालों के निजाम को आप बदल नहीं सकते, तो डॉक्टर को पहले पैसे पकड़ा दिया करो, बोलो भाई डिलीवरी नॉर्मल होगी, हम जो बिल पे करेंगे वो उतना करेंगे जो ऑपरेशन में होता है, ये मेरा तजर्बा है, नॉर्मल डिलीवरी होगी। नहीं यार, ये बात समझ में, छप्पड़ में जाके बोलो उसको, यार ऑपरेशन का कितना है, मिसाल के बोले 1,00,000 या 50,000 हर हॉस्पिटल का रेट। बास अस्पताल खामखा में महंगे हैं बिला वजह की, लोग कहते हैं यार 1 बच्चे में 1.5 लाख खर्च हो गए, क्यों खर्च हो गए? मेरे जो पहले बेटे की पैदाइश हुई है 1,000 रुपए दाई को दिया है हमने, दूसरा बेटा पैदा हुआ अल्लाह नजर बस से बचाए 1,500 रुपए मैंने दाई को दिए, तीसरी बच्ची पैदा हुई थी उसमें भी ऐसे ही कोई 1,000-1,500, चौथी में जमाना चूके तब्दील हो चुका था, ये तो तीनों घर में नॉर्मल डिलीवरी हुई है, तीसरे में मैंने क्या किया नॉर्मल, उसमें भी मेरा ख्याल है 2,000-4,000 रुपए, इससे ज्यादा नहीं, 4,000-5,000 ऐसे। तो हमारे माशाल्लाह कितने हो गए घर से मुझे तो याद नहीं, 11 हैं तकरीबन, कह रहे हैं तकरीबन 11 बच्चे हैं, अल्लाह का फजल है, अल्लाह नजरे बस से बचाए। मैं ये अपनी शो मारने के लिए नहीं, मैं कह रहा हूं भाई इंसान बन जाओ, खाम खाम में हुआ ना बनाओ, कुछ भी नहीं होता भाई, कुछ भी नहीं होता। एक बच्चे के बारे में डॉक्टर ने कहा ऑपरेशन, एक का हुआ भी ऑपरेशन से, इसलिए कि वो फिर डॉक्टर ने इतना मजबूर किया, उस वक्त मैंने ये फॉर्मूला सीखा हुआ नहीं था कि ऑपरेशन वाला ना, फिर मैंने कहा बेटा यूं करो ऐसे बोलो उसको, तो मैंने जाके बोल दिया, मैंने कहा भाई, तो उसने कहा ऑपरेशन पे इतना, मैंने कहा इतना ले ले भाई तुम, उससे सेहत पहले है अपने बच्चों की, ऑपरेशन के बाद औरत का बेड़ा गर्क हो जाता है, डॉक्टर कितना ही कहे, एक तो मोटापा आता है बहुत तेजी के साथ, बच्चे का भी नुकसान, अब बहुत ही तो नेचुरल तो नहीं है ना, जो चीज नेचुरल नहीं है उसका तो कोई, उसमें क्या बहस करे इंसान। तो मैंने उसको कह दिया, मैंने कहा पूरे पैसे ऑपरेशन वाले दूंगा भाई, कोई पैदाइशी टीका भी नहीं लगाया, लेकिन मैं आप लोगों को मशवरा नहीं देता, आप लोग लगवा लें बच्चों की हिफाजती पैदाइशी टीके, आप लोग लग, क्योंकि हर एक में तवक्कुल इतना नहीं होता, बाज दफा कोई बीमारी आ गई तो फिर मुझे आके पकड़ेंगे। फिट फाट माशाल्लाह आप लोग देखते हैं, यहाँ घूम रहे हैं उछल रहे, कंट्रोल में नहीं आ रहे, कंट्रोल में ना आना इसकी अलामत है कि कुछ जान है। जो बच्चा कंट्रोल में आ गया इसका मतलब है कि वो, उसमें सेहत अच्छी नहीं है, फिर शरारती होना चाहिए बच्चा, उछल कूद मिचाए, इसका मतलब ये बड़ा होकर कोई काम करेगा। और अगर बच्चा ऐसे बैठा हुआ है आराम से कुछ भी नहीं कर रहा, जहां बिठाओ बैठ गया, जहां लेटाओ लेट गया, उसका मतलब है ये बड़े होकर कुछ भी नहीं करेगा। बच्चे तो शरारती ही अच्छे लगते हैं छोटे बच्चे, थोड़े बड़े हो जाएं तो फिर उनको कंट्रोल करना चाहिए।
तो ये जो है ना, ये जो डॉक्टरों का सेटअप चल रहा है, इसमें ये एक बाकायदा साजिश है नस्ल रोकने की, पैसे बनाने की। गोरे इस पर इसको खत्म कर रहे हैं अपने यहां, वो लोग खत्म कर रहे हैं, उनके अस्पतालों में नहीं है ऑपरेशन ये सब चीजें। तो इतना अपने ऊपर मुसल्लत नहीं किया करें, और फिर मुकद्दर में राजी रहें। जो चीज मुकद्दर में होती है वो टल नहीं सकती। कई लोगों के ऑपरेशन हमने छुड़वा दिए अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन मैं हर एक को ये मशवरा नहीं देता। हमारे पास दोस्त हैं, डॉक्टर ने कहा मर जाएगा, ये हो जाएगा। मैंने कहा भाई अल्लाह पे तवक्कुल है, बोलो मर जाए, कोई मसला नहीं, बच्चा नॉर्मल हो गया, कुछ भी नहीं, कोई ना कोई मरा ना कुछ। लेकिन फिर भी मैं ये नहीं कहता आप ये करें। बास केसेस ऐसे होते हैं, हजारों में एक ऐसा भी होता है कि वाकई उसमें खतरा होता है, लेकिन हजारों में एक होता है वो वाकई उसमें खतरे का अंदेशा होता है। तो बात क्या चल रही थी, मैं जल्दी से अपनी बात की तरफ आता हूं। माली जुर्माने की बात कर रहा था मैं कि माली जुर्माना जायज नहीं है। अच्छा, इसमें जो बगैर दिल की खुशी के लोग किसी को देते हैं, इसमें एक तरीका यह भी है कि बाज इलाकों में यह दस्तूर बन जाता है कि आप किसी बुजुर्ग की खिदमत में जाओ तो लाजमी हदिया लेके जाओ। अब तो ये तकरीबन खत्म ही हो गया है, पहले ये बहुत होता था। तो उसमें हमारे अकाबिर फिर पाबंदी लगा देते थे हदिया लाने पर, क्योंकि उनको दिल का इत्मीनान नहीं होता था कि पता नहीं ये मजबूर हो रहा है। मेरे साथ ऐसा मामूल था कि कुछ हजरात आते थे जब भी सफर से, तो अपने साथ कुछ ना कुछ गिफ्ट लाते थे। तो मैंने एक दफा बयान किया तो मुझे खुशी हुई कि उन्होंने वो अमल छोड़ दिया। खुशी इस पर हुई कि अब अगर वो देंगे तो इत्मीनान होगा कि दिल की खुशी से दे रहे। इसका मतलब उनके दिमाग में ये बात थी कि यार ये नहीं, खाली हाथ चले गए तो क्या कहेंगे। और बाज दफा मैं पाबंदी लगा देता हूं किसी से मुलाकात के वक्त कि आपने मुझे, आप पर पाबंदी है कि आप मुझे कोई हदिया देंगे, पहले से पाबंदी। तो ये करना पड़ता है ताकि बगैर दिल की खुशी के आपकी जेब में किसी का माल ना जाए, और इससे मोहब्बत बढ़ने के बजाय कम होती है। हदिये का मकसद क्या है? नफरतें फैलाना या मोहब्बत फैलाना? बोलो भाई, मोहब्बत। तो जब एक आदमी को डर है कि यार इनके पास जब भी जाओ तो कुछ ना कुछ लिफाफा देना ही पड़ेगा, तो वो खुशी से खुशी मिलेगा या गम से मिलेगा? वो तो मजबूर हो जाएगा, यार ये क्या है। और अगर उसको पता है कि ऐसा नहीं है तो फिर हदिया देने से मोहब्बत बढ़ेगी, आपस के ताल्लुकात अच्छे होंगे। लेकिन यहां एक बात ये अर्ज करूं कि देखें, हमारे मुआशरे में हम लोग हर चीज में ना उनको फॉलो कर रहे हैं, उनकी अच्छाइयों को नहीं ले रहे, उन लोगों की बुराइयों को ले रहे हैं। गोरों में कुछ तो अच्छाइयां हैं, टाइम के पाबंद होते हैं। जैपनीज के बारे में अजीब बात सुनी कि इतने ज्यादा वक्त के पाबंद। एक साहब कहने लगे, मैंने जैपनीज को कोई कोर्स कराना था तो जो उनको टाइम दिया था उससे 5 मिनट पहले आके बैठ जाते थे सारे के सारे। फिर वो पाकिस्तानियों को करवाया तो आधा घंटा सारे लेट होते थे। टाइम के पाबंद है वो, खाने पीने में मोहतात है। खैर, तो ये वाली चीज तो नहीं ले रहे जो असल में इस्लाम की है। इस्लाम में है ना, नमाज के औकात हैं, हर रमजान का एक महीना है, फिर उसके औकात हैं, ये सहरी का टाइम है, ये इफ्तारी का टाइम। अगर इस्लाम में वक्त की पाबंदी ना होती तो इफ्तारी अगर कोई 1 मिनट पहले कर लेता तो उसका भी रोजा हो जाता। क्या ख्याल है? मेरा ख्याल है आप लोग का हो जाता है ना। भाई सायरन बजने का इंतजार क्यों करते हैं? भाई आधा मिनट रह गया, जहां सुबह से लेके अब तक इतना इंतजार किया है तो चलो आधा मिनट। एक दफा क्या हुआ, एक साहब ना 1 मिनट पहले वो खाने लगे जानबूझकर। मैंने कहा भाई अभी टाइम नहीं हुआ। कह रहे अल्लाह बहुत गफूर रहीम है, अल्लाह बहुत गफूर रहीम, सारा दिन के भूखे प्यासे हैं, तो वहां इतनी सी बात से अल्लाह रोजा हमारा छोड़ दे के यार चलो आधा मिनट पहले। बेहतियात बेहतियाती करते थे वो। आधा मिनट पहले अगर आपने खा लिया और आपको अभी यकीन नहीं है तो रोजा भी टूट गया, सारा दिन की मेहनत भी जाया, और रोजा अगर रमजान का था तो 60 रोजे लगातार रखना वाजिब हो गए। ये है वक्त की पाबंदी इस्लाम में। मिनट मिनट नापे हुए हैं, एक एक सेकेंड एक एक मिनट। फरिश्ते भी टाइम की पाबंदी करते हैं, पता है आपको? कुरान में आता है जब तुम्हारी मौत का वक्त आएगा तो अल्लाह ने जो फरिश्तों को टाइम दिया हुआ है ना कि इसको इतने बज के इतने मिनट पे इतने सेकंड पे, तो ला यस्तखिरून साअतन वला यस्तकदिमून, एक सेकंड भी ना आगे होंगे ना पीछे होंगे, एक
सेकंड के करोड़वें हिस्से भी, साह का लफ्ज अरबी में बहुत थोड़े वक्त के लिए इस्तेमाल होता है, एक घड़ी भी आगे पीछे नहीं हो सकते। आंख बंद होने का जो वक्त अल्लाह ने लिख दिया, बिल्कुल उसी टाइम पे आंख बंद होगी। अगर फरिश्तों का ये निजाम ना होता, टाइमिंग की पाबंदी ना होती, तो बहुत से लोग मरने वाले होते मगर अभी तक मिंबर पे बैठ के बयान कर रहे होते, तो ये सारा निजाम बर्बाद हो जाता कि नहीं हो जाता, क्योंकि एक सेकंड से हर चीज आगे पीछे हो जाती है। तो उनकी हम अच्छी चीज नहीं लेते, बल्कि वो उनकी क्या, वो तो हमारी है जो उन्होंने ली हुई है, तो असल तो हमारी है। तहजीब तो दुनिया में इस्लाम ने सिखाई है। ये काफिर लोगों का अगर आप माजी देखें तो इन बेचारों को कुछ भी नहीं पता था, तो मुसलमानों से सीखी है। वो खुद एतराफ भी करते हैं कि हमने मुसलमानों से बहुत सारी चीजें सीखी हैं। तो अब जितनी उनकी बुराइयां हैं वो आ रही है हमारे मुआशरे में। तो उनकी एक बुराई क्या है कि वो रिश्तेदारों को आपस में तोहफे नहीं देते, वो सिर्फ गर्ल फ्रेंड को तोहफा देते हैं। अभी इसका भी मुझे पता नहीं है कि दे भी रहे हैं आजकल कि नहीं दे रहे, लेकिन हमारे जमाने में जो रिपोर्टें थी वो ये थी, जो ये बचपन की में जो है ना, वो उस वक्त दिया करते थे, सुना है। अब वल्लाहु आलम, दोस्त दोस्त पे खर्च नहीं करेगा, मियां बीवी एक दूसरे पे खर्च नहीं करेंगे। हमारे यहाँ शौहर है जो बीवी को सारी जिंदगी खिलाता है, बच्चों के खर्चे उठाता है, फिर भी सलावातें ही सुनता रहता है पूरी जिंदगी, कुछ मिला ही नहीं, कुछ दिया ही नहीं आज तक। एक खातून का फोन आया, मेरे शौहर तो मुझ पे खर्च ही नहीं करते, बड़े जालिम आदमी है, खर्च ही नहीं करते। मैंने कहा कि आपको सुबह नाश्ता मिलता है? हाँ, वो तो हर एक कोई मिल जाता है। मैंने कहा दोपहर का ये, मैंने कहा नाश्ता आप अपने पैसों से करती हो? शोहर राशन पानी दाल आटा ये सब शोहर के शोहर लाते हैं। मैंने कहा लंच मिलता है दोपहर का खाना, घर में खाना पकता है? हाँ, वो तो मौलवी साहब ये क्या बातें कर रहे हैं आप, ये क्या बात है, ये तो जाहिर है, ये तो जरूरत है ना। मैंने कहा जो सवाल पूछ रहा हूं उसका जवाब दें, दोपहर का खाना मिलता है? हाँ जी। कौन देता है, आप जॉब करके खुद ही? शोहर देता है। रात का खाना होता है? हाँ जी। उसके अलावा भी, मैंने कहा अभी थोड़ी बहुत चाय वाय भी चलती होगी, कभी कोई मेहमान आ गया? हाँ। मैंने कहा ये जो घर में आप रहती हो, असल तो पूछना ये चाहिए था लेकिन मैंने इस स्टाइल में पूछा नहीं, ये तुम्हारे बाप का घर है? लेकिन मैंने इस स्टाइल में पूछा नहीं, ये जहेज में लाई थी अपने साथ, लेकिन मैंने कहा ये थोड़ा ज्यादा हो जाएगी ना। तो मैंने कहा ये जो घर है ये जाती मकान है? नहीं जी, ये तो किराए पर। मैंने इसका किराया कौन देता है? शोहर देता है। गैस बिजली का बिल कौन देता है? शोहर देता है। तो मैंने कहा इसको ना पेपर पे बैठ के लिख के गिने, महाना राशन इतना, गैस बिजली का बिल इतना, किराया इतना, बच्चों की फीसें इतनी, हजारों लाखों में चली जाती है बात। मैंने कहा इतनी सारी चीजें फ्री फोकट की मिल रही हैं, फोकट का लफ्ज भी जरा नाजेबा है लेकिन क्या करें, आपको समझाने के लिए तो कहना पड़ता है ना। असल में बात पता है क्या है, हजरत उमर का मकूला याद आता है ऐसे मौके पे। हजरत उमर फरमाया करते थे, मल्लम यारिफिल जाहिलियता लम यारिफिल इस्लाम, जिसने जमाने जाहिलियत नहीं देखा उसको इस्लाम की खूबियों का पता नहीं चल सकता। हजरत उमर ने इस्लाम से पहले का माहौल भी देखा और इस्लाम के बाद का माहौल भी देखा, इसलिए उनको यकीन हो गया। तो हमारी यहां की खवातीन ने वहां की खवातीन का माहौल नहीं देखा, उन्होंने नहीं देखा कि कोई जापानी भी अपनी बीवी पे इतना खर्च करता है, कोई अमरीकी भी अपनी बीवी पे इतना खर्च करता है, कोई ऑस्ट्रेलिया का अंग्रेज भी अपनी बीवी पे इतना खर्च करता है, उन्होंने ये देखा नहीं है। अगर वो ये देख लें तो अपने शौहरों के पांव धो धो के पीना शुरू कर दें, और इतना खर्च करने के बावजूद इतनी खरी खरी फिर सुनता भी है, और सिर्फ बीवी की नहीं सुनता, उसके भाइयों की भी सुनता है, उसके अब्बा भी जब आते हैं दो चार तंस मार के चले जाते हैं, सास जब भी आएगी एक आध जुमला लाजमी ऐसा कसेगी जो आप पे ठा करके लगेगा और आप समझ जाओगे इसने क्या बोला है, कुछ ना कुछ निकाल के जाएगी, वो जब भी आएगी ना कोई फॉल्ट निकालेगी घर के अंदर, ये हो रहा है। शुक्र करना छोड़ दिया,
और मैं आदमियों को भी कहता हूं कि अगर तुम्हारी बीवी में तीन चार खूबियां हैं, घर के अंदर रहती है वो, आपकी मर्जी के बगैर बाहर नहीं निकलती, आपकी इजाजत के बगैर किसी से बातचीत नहीं करती, किसी मर्द से उसका ताल्लुक नहीं है, और आपके बच्चों को पूरे तरीके से वक्त दे रही है, घर के अंदर पाल रही है, कमी कोताही तो हर जगह होती है, 100% तो सही कोई भी नहीं चलता, तो फिर आप भी इसकी कदर करो, क्योंकि ऐसी चीजें उनके मुआशरे में शॉर्ट हैं, उनके ऐसी बीवियां भी नहीं है, वहां नहीं पता होता मेरी बेगम साहिबा, वो पाबंदी लगा के तो देखे, बच्चों को पैदा ही नहीं करती, बच्चे पैदा पालना तो बहुत दूर की बात, नस्ल पैदा करने के लिए तैयार नहीं है। शुक्र करना जो है ना हमारे मुआशरे में खत्म हो गया है, शुक्र की तौफीक जब ही होगी जब ऐसे मुआशरे को, हमारे एक दोस्त ने अजीब वाकया सुनाया, बड़ा दिलचस्प वाकया, वो कहीं माजी में किसी जेल में कैद हो गए थे, बोस्निया में गए, वो बोस्निया रिलीफ के सिलसिले में फंड लेकर गए वहां, बोस्निया में बड़े ट्रस्ट था उनके साथ, उनका ताल्लुक था, तो वो गलत फहमी की बुनियाद पर गिरफ्तार हो गए, वो उनको ये समझे कि ये जो है ना ये जंग लड़ने आए हैं, सर्बियों ने उनको गिरफ्तार करके जेल में डाल दिया। तो अपना वाकया सुना रहे थे कि जेल में हमें खाने को नहीं मिलता था, यानी पाबंदी लगा दी इनको भूखा रखो, बहुत दो दो तीन तीन चार चार दिन। तो उन्होंने कहा कि हमने, वो तबलीग में भी उनका वक्त लगा हुआ था, कहते हमने सहाबा किराम के वाकया सुने थे कि वो कई कई दिन भूखे रहते थे, कह रहे हमारे दिल में ख्याल आता था भूखा रहना कौन सा मुश्किल काम है, ये ख्याल इसलिए आता था कि हमने रमजान की भूख देखी थी जिसमें सुबह सहरी में कबाब पराठे खाते हैं हम, और इफ्तारी में दर्जनों चीजें होती हैं दस्तरखान पे, और वो भी दिन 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 की रोशनी की भूख है, रात को खा लेते हैं। कह रहे हैं उसमें जेल में मुझे पता चला कि सहाबा की कुर्बानी क्या थी, भूखा रहना इसको कहते हैं, ये कोई रोजे की भूख कोई भूख थोड़ी होती है, इसमें एनर्जी खत्म अभी पूरी तरह थोड़ी होती है कि इफ्तारी का टाइम है, ये तो अल्लाह ने अपने बंदों को अपने करीब करने के लिए एक बहाना रखा हुआ है। भूख ये होती है कि दो दो तीन तीन दिन आपको खाना ना मिले फिर पता चलता है क्या हो रहा है। तो उन्होंने अपना वाकया सुनाया कि जेल की कोठरी में खाना पीना बंद, भूखे दो दिन गुजर गए, पानी मिलता था, खाने को पेट में कुछ नहीं उतर रहा, ऐसी हालत हो गई, कहीं से एक बिस्किट कहीं से मिल गया, एक बिस्किट उसको कई लोगों ने टुकड़े कर करके थोड़ा थोड़ा तकसीम किया है। कह रहे उस रिलीफ में एक डॉक्टर भी थे, उन्होंने कहा कि इसको खाने का तरीका क्या है, ऐसे नहीं खा लेना यूं करके तो खत्म हो जाएगा, खाने का तरीका है लेट के खाओ ताकि बाहर उसके जो जर्रात है वो कहीं बाहर ना गिरे, एक जर्रा भी जाया ना हो, लेट के खाओ और चबाओ नहीं, चूसना शुरू करो इसको ताकि पूरी एनर्जी मिले। कह रहे हैं जब वो हमने चूस चूस के खत्म किया है तो ऐसे ही जिस्म में ताकत मिली जैसे दोबारा से एनर्जी आ गई हो, फिर भूखे अगले दिन ये हालत हुई है कि बिल्कुल तड़प रहे हैं। कह रहे हैं हमारा दिल चाहता था कि कोई हमें टॉर्चर करे लेकिन पेट भरने को मिल जाए हमें, और कह रहे उस वक्त मुझे ख्याल आता था कि सहाबा इकराम ने क्या कुर्बानियां दी हैं, जो 24 घंटे एक खजूर पे कई कई लोग गुजारा किया करते थे, क्या क्या कुर्बानियां थी सहाबा इकराम की। ये जो हदीस है ना कि एक एक घुटली को चूस रहे हैं, ये चूस के फेंक रहे हैं, ये इससे सहाबा पेट भर रहे हैं। कह रहे अगले दिन जब और ज्यादा हालत खराब हुई, बिल्कुल डाउन हो गए, तड़प रहे हैं भूख से, सोच रहे हैं कि क्या क्या करें, तो याद आया कि उस बिस्कुट का जो की जो पन्नी थी वो हमने कहीं फेंक दी थी, उसको उठा के लाओ। बात नहीं आ रही मेरे ख्याल समझ। कह रहे हम दो साथी गए और उसको हमने जब उठाया तो उस पन्नी के अंदर जो हल्का सा चूड़ा लगा हुआ होता है उसको हमने आहिस्ता आहिस्ता करके जमा किया, थोड़ा सा चूड़ा था वो, फिर वो जब जमा किया तो उसको बराबर से दो हिस्सों में तकसीम किया कि आधा तुम्हारा आधा मेरा। क्या हालत होती है इंसान की, आधा तुम्हारा आधा मेरा।
और कह रहे वो आधा आधा करके यूं करके चुटकी उठाई और लेट के ऐसे करके जबान पे टपकाई है, ऐसे बिखेरी और उसे चूसना शुरू कर दिया। जिन साहब ने ये वाकया सुनाया वो कहते हैं उसके बाद जब मैं छूट के आया हूं, वाकये को भी कितनी 15-20 साल हो, कह रहे आज तक मैंने बर्तन में खाना बचाया नहीं है। और उनकी आदत है शादियों में झूठा खाना खाते हैं, कह रहे मुझे रिस्क की कदर वहां हुई है। कितने लोग ऐसे हैं, कह रहे हमें अंदाजा था कि ये रिस्क कितनी बड़ी नेमत है अगर ये छिन जाए, कितनी बड़ी नेमत, और किस तरह से शादियों में जाया किया जाता है। हमने पूछा कि ये कैसे मुमकिन है, झूठा खाना इसमें बेइज्जती होगी, लोग क्या कहेंगे। अरे मैं इसकी परवाह नहीं करता, मैंने वो मंजर अपनी आंखों से देखा। मैं कहता हूं मैं खाना जाया होने से बचा नहीं सकता, लोगों को मैं समझा नहीं सकता, तो कम से कम जिसकी प्लेट में, वो पता उनका मामूल क्या है। वो कहते हैं कि जब शादियों में खाना लगता है तो मैं नहीं जाता खाने के, मैं बैठा रहता हूं आराम से, अपने किसी और काम में मशगूल रहता हूं, फिर देखता हूं जिसने अधूरा छोड़ दिया ना उसकी, उसके बर्तन को मैं साफ कर देता हूं। हालांकि वो बहुत खाता पीता आदमी है, ऐसा नहीं कि गरीब आदमी हो, बहुत खाता पीता आदमी है। अरे वो जो बचा हुआ है ना भाई, वो भी वही जायका है, किसी मुसलमान ने बचाया है, वो कोई भंगी चरसी का थोड़ी है बचा हुआ, वो मैं वो खाता हूं ताकि कम से कम एक बर्तन को जाया होने से बचा लूं, एक बर्तन को जाया होने से बचा लूं। तो हमने अल्लाह माफ फरमाए हम में से किसी को यह मंजर ना दिखाए। हमने चूंकि रिस्की, हमने तो पैदा होते ही खाना शुरू कर दिया, हम तो बीमार होते हैं खा के, भूख से कोई बीमार नहीं होता। आजकल जितनी बीमारियां अस्पतालों में आपको नजर आएंगी, ब्लड प्रेशर है, शुगर है और मालूम नहीं क्या क्या है, इनमें कोई बीमारी ऐसी नहीं है जो ना खाने की वजह से पैदा हुई हुई है। सब किस क्यों पैदा होती है, खाने की वजह से। तो अपने घरों में इसका मामूल बनाएं, बच्चों को आदाब सिखाया करें खाने के। स्कूलों में तालीम है, तरबियत नहीं है, बल्कि अब तो तालीम भी नहीं है, तो वैसे फीसें हैं और कुछ भी नहीं है, दो चार चीजें याद करा देते हैं और दो चार इंग्लिश के अल्फाज सीख लेते हैं। माँ बाप को अंग्रेजी आती नहीं है, माँ बाप तो बच्चा माशाल्लाह पता नहीं बहुत ही ज्यादा एडवांस हो गया है, ये नहीं पता कि यही मेहनत आप घर में कर लेते तो और इससे ज्यादा आगे चला जाता है। ये कोई स्कूल भी तो ढंग का हो ना, तो इससे क्या पता चलता है कि खाने को जाया। अब देखो उन्होंने कोई बयान नहीं सुना उलमा का, कोई तकरीर नहीं सुनी, लेकिन ये मामूल बना लिया अपना, कहते उनको वो मंजर याद आ जाता है कि यार अगर हम ये खाना बचाएंगे तो जिस भूख में हम मुब्तला थे उस जैसे और भी कई लोग गरीब भूखे हैं, शायद उनका पेट भर जाए, जाया ना हो। ये जो इतनी चिकन खाई जा रही है, अगर ये जाया ना हो तो चिकन के रेट नीचे आएंगे कि नहीं आएंगे? जब मार्केट में इतनी खपत नहीं होगी तो रेट खुद बखुद नीचे आएंगे, जब नीचे आएंगे गरीब आदमी के लिए भी खाने का हुसूल आसान हो जाएगा। अगर आप ये समझते हो कि गरीब दुनिया में है ही नहीं तो ये आपकी भूल है, ये भूल है आपकी। आप तजर्बा करके देखें, आपको मिलेंगे गरीब बहुत सारे जिनके पास खाने को रोटी नहीं है। तो मैं ये कर रहा था, जिसने जमाने जाहिलियत को नहीं देखा वो इस्लाम की खूबियों से वाकिफ नहीं हो सकता। तो इसी तरह ना आपने वहां की औरतें देखी हैं और ना हमारी औरतों ने वहां के मियां देखे हैं, इसलिए जो है ना वो सबको मजे लगे हुए हैं, ऐसा होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए। अल्लाह का शुक्र अदा करना सीखें और इमाम को भी बर्दाश्त करना सीखें। ये भी एक बात बता दूं, आप इमामों के बारे में लोगों का नजरिया यह होता है ये ऐसा हो, ये यूं हो, ये यूं हो, इसमें कोई किसी किस्म का फॉल्ट ना हो। तो याद रखो, एक इमाम को निकालोगे दूसरा आएगा तो उसमें वो फॉल्ट नहीं होगा, कोई दूसरा फॉल्ट होगा। मैं एक जगह इमामत किया करता था तो नमाज थोड़ी देर से खड़ी होती थी, वो नहीं होनी चाहिए, गलत बात है, तो उन्होंने मुझे निकाल दिया, ठीक है निकल गए। दूसरा आया तो 10 मिनट पहले नमाज खड़ी कर देते थे, लोग इस पे परेशान, एक वो या कि टाइम हुआ नहीं है। मैंने पूछा 10 मिनट पहले, कह रहे वो बयान उनसे होता नहीं है, तो वो जितने मुताला करके आते हैं 3 दिन 4-4 घंटे का, वो 10 मिनट पहले खत्म हो गया था, जो उन्होंने बयान के लिए सोचा हुआ था ना वो वक्त से पहले ही, अब वो क्या करें, तो जाहिर हम नमाज पढ़ो और क्या करें। मैंने कहा ले भाई देखो, शुक्र जब इंसान अदा करता है तो नेमतों में
तरक्की होती है। हाँ कहीं कोई वाकईतन नाकाबिल बर्दाश्त कोई खामी है वो फिर उसको बताना चाहिए, उसकी इसलाह की कोशिश करनी चाहिए। तो जल्दी से बात को समेट के खत्म करता हूं कि माली जुर्माना क्यों जायज नहीं है, उसकी वजह भी यही है कि दिल की खुशी के बगैर आप किसी से उसका पैसा वसूल कर रहे हैं तो खा नहीं सकते, आप क्यों खा रहे हो पैसा। अलबत्ता हालात और जमाने के लिहाज से एक गुंजाइश बाज उलमा ने दी है, ये भी सब उलमा ने नहीं दी, बाज उलमा ने एक गुंजाइश दी है, क्योंकि ये जो स्कूल में लेट फीसें होती हैं तो इस पे फिर प्लेंटी लगती है, जुर्माना लगता है, ये सूद इसमें फिर वही माली जुर्माना का मसला आ जाता है, जायज नहीं है। लेकिन अगर वो इस पे ना लगाए तो फिर कोई भी टाइम पे फीस देता नहीं है। अब ये जब ऐसे स्कूल वजूद में आए और उन्होंने उलमा से पूछा कि भाई हम क्या करें, तो कोई देता ही नहीं है। मिजान बैंक को भी मसला उसके लिए खड़ा हुआ कि गाड़ी उन्होंने इंस्टॉलमेंट पे आपको दे दी, जब आप वक्त पे किस्त अदा नहीं करोगे जुर्माना कोई लग नहीं रहा है, दूसरे बैंक जुर्माना लगा देते हैं, मिजान बैंक जुर्माना नहीं लगा रहा, तो नतीजा क्या आया सामने कि कोई किस्त अदा कर ही नहीं रहा। अब वो डंडा लेके तो कोई नहीं घर पहुंचेगा ना बच्चों के, तो भाई जिस्मानी सजा है हुकूमत इसको सजा दे। फिर हजरत मुफ्ती मोहम्मद तकी उस्मानी साहब हैं और इसी तरह हमारे शेख हजरत मुफ्ती रशीद अहमद साहब रहमतुल्लाह, हजरत मुफ्ती मोहम्मद शफी साहब, इन हजरत ने इसकी गुंजाइश दी कि फिर इस शर्त के साथ लिया जाता है, लेने की गुंजाइश है कि हम खुद इस्तेमाल नहीं करेंगे बल्कि आपकी तरफ से सदका कर देंगे उसको। इबाज़ उलमा ने इसकी गुंजाइश दी है कि ऐसी सजा दी जा सकती है। आपने किसी से ऐसा मामला किया, भाई अगर पेमेंट टाइम पे नहीं हुई तो मैं आपसे इजाफी पैसे लूंगा, लेके खुद इस्तेमाल नहीं करूंगा, आप खुद ही बता दो कहां सदका करना है, लेकिन वो मेरे हाथों से होगा, क्योंकि अगर आपने उसको कह दिया ना कि आप अपने हाथों से करें वो नहीं करेगा, नहीं यारी मेरा गले बात। उसी से पूछ लें आप कि भाई ये आपने सदका करना है, होगा किसके हाथों से, मेरे हाथों से होगा, वहां जहां आप बोलोगे, जहां आप बोलोगे वहां सदका करूंगा, लेकिन होगा तो ये सदके का सवाब भी मिल जाएगा उसको और वक्त पे पैसे भी। तो मिजान बैंक चैरिटी कर देता है ये सारी चीजें, ये जहन में रखें, मिजान बैंक जो आपसे प्लेंटी लेता है ना वो क्या करता है, वो चैरिटी में जाता है वो सारा। तो बाज़ उलमा ने इसकी गुंजाइश दी है, लेकिन बहुत से उलमा कहते हैं कि नहीं ये भी सही नहीं है। तो हम ये कहते हैं कि ये जमाना ऐसा है कि गुंजाइश पे भी अगर अमल कर लो तो हराम से तो बहरहाल बच जाओगे, क्योंकि जो मुसीबत में पड़ता है फिर उसको पता चलता है कि यार ये नहीं हो सकता, सजा तो दे नहीं सकते, और ये ऐसा दौर है कि आप किसी को पैसे पकड़ा दें तो नहीं आएगा वापस, वो नहीं आएगा, वो गया। तो ना तो ये होता है। तो बात यहां से चली थी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अकलमंद कौन है, उसकी डेफिनेशन बयान कर रहा था मैं। तो मैं जो अभी डेफिनेशन मैंने बयान नहीं की, उसकी तारीफ नहीं की, ये बताने के लिए कि हम उस तारीफ को मोतबर मानेंगे जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की है, क्योंकि गैर मुस्लिम में और मुस्लिम में बुनियादी फर्क क्या है कि गैर मुस्लिम हर जगह अपनी अकल लड़ाता है और मुसलमान अल्लाह और उसके रसूल के सामने अपनी अकल का इस्तेमाल नहीं करता। हां जहां अल्लाह उसके रसूल ने हमें हिदायत नहीं दी वहां हम अपनी अकल इस्तेमाल करेंगे। दीनदार लोगों में एक माजरत के साथ कुछ एक छोटी सी खराबी ये आती है कि जहां अल्लाह उसके रसूल ने कहा कि अकल इस्तेमाल नहीं करो वहां तो नहीं करते, लेकिन जहां कहा है करो वहां भी नहीं करते, फिर वो वहां भी नहीं कर रहे होते। वो कहते हैं अकल का इस्तेमाल करना ही इस्लाम के खिलाफ है, ये बड़ी मुसीबत है। लिहाजा वो कामयाबी के असबाब इख्तियार करना बिल्कुल खत्म कर देते हैं, जबकि हमें हुक्म यह है कि असबाब सारे इख्तियार करो, नजर किस पे रखो, अल्लाह पे रखो। असबाब से होता नहीं है, लेकिन असबाब इख्तियार करने पड़ेंगे। हमारे यहां असबाब ही इख्तियार नहीं किए जाते कामयाबी के। देखो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ग़ज़वा उहुद के लिए निकले हैं, पहली बात तो ये कि निकले कि नहीं निकले, ये भी तो एक सबब है ना। आप कहते कोई बात नहीं मुशरिकीन हमला करने आ रहे हैं, करने दो अल्लाह बचा लेगा, आसमान से मदद आ जाएगी। मैदान में निकले पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, और ऐसे ही नहीं निकल गए मैदान में बस सहाबा को कचर हुई, पहले जाके वो जो ग्राउंड था जिसमें लड़ाई होने वाली थी उसका जायजा लिया है कि कहां खड़े होकर लड़ना हमारे लिए
मुनासिब है मैदान जंग का तायुन, क्योंकि आपने अगर मैदान का तायुन नहीं किया तो फिर आपकी मर्जी के मैदान में जंग लड़ी नहीं जाती बल्कि दुश्मन की मर्जी के मैदान में जंग लड़ी जाती है। फिर तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सोचा कि उनकी मर्जी की लड़ाई नहीं होगी, लड़ाई होगी तो उस जगह पे होगी जहां हम चाहते हैं, हम उनको वहां आने पर मजबूर करेंगे। देखो जब कोई आपका दुश्मन झगड़ने के लिए आए तो आप ये चाहोगे कि लड़ाई आपके घर के अंदर हो, आप चाहोगे घर के बाहर हो, गली महल्ले में हो, वहां नहीं चाहोगे कि मेरे घर के, वो तो दुश्मन तो चाहेगा ताकि आपके घर की चीजें टूटे फूटेंगी। दूसरा आप इतने भी फ्री होगे उससे कि उसके इलाके में लड़ाई हो, उसके इलाके में लड़ाई हुई तो साथ देने वाले किसके साथ होंगे, उसके साथ होंगे। हमेशा दूसरे के महल्ले में इंसान पिटता है, याद रखो, और अपने महल्ले में शेर होता है। ये भी पिटाई और लड़ाई का एक उसूल सीख के जाए, अपने महल्ले में पीटता है, दूसरे के महल्ले में पिटता है। तो वो चाहेगा कि आप उसके महल्ले में आके लड़ो, वो बुलाएगा यार इधर आना तेरा काम है, आप बोलोगे नहीं तुम इधर आओ। एक जब मेरे किसी से बहस मुबाहसा था तो कह रहे आप यहां आके बात करें, मैंने कहा नहीं आप यहां आके बात करें। मुझे ये था कि अगर मैं हावी आ गया ना तो इन लोगों से कोई बईद नहीं है। एक दफा बचपन में ऐसा हो चुका है, हम कहीं गए बहस करने के लिए, कोई ग्रीन वाले थे, वो ज्यादा में ज्यादा ये फिरकावारियत मुनासिब नहीं है, ग्रीन वाले थे, उनसे कुछ बहस मुबाहसा, हम छोटे बच्चे थे, उनके महल्ले में चले गए, तजर्बा नहीं था। अब हम हावी आ गए दलाइल में, दलाइल की दुनिया में, लेकिन हमें डर हुआ कि हम पिटने वाले हैं थोड़ी देर में। अब हमने अंदाजा लगा लिया कि हमारी धुनाई होने, हम लोग आलिमुल गैब पे बचपन के शौक थे, अपनी ऐसे काम करते अल्हम्दुलिल्लाह, बहस मुबाहसे से कुछ नहीं हासिल होता, तो निकल गए हम, अंदाजा हुआ कि हमारी पिटाई होने वाली है। अब क्या हुआ कि हम जब चुपके से बाहर निकलने लगे तो हमारी जो गाड़ी थी उस पे पूरी गाड़ी पे या रसूल अल्लाह के स्टिकर लगे हुए थे। हम वो बन के आए हैं अपने महल में जब आए हैं और झंडा लगा हुआ है, उतार भी नहीं सकते थे हम वहां से। हम जब आए तो हमें डर था लोग कहेंगे तुम्हें भेजा क्या करने के लिए था और तुम बन के क्या आ रहे हो। वो हमने फिर घर आके स्टिकर उतारे हैं वहां, नहीं उससे अंदाजा हुआ कि भाई दूसरे के महल्ले में कभी उससे बहस ना करो। तो बात खत्म करता हूं मैं जल्दी से कि हमें फैसला जो करना है अकल इस्तेमाल करनी है जहां अल्लाह उसके रसूल के अहकामात नहीं मिलते। यहां भरपूर तरीके से जैसे नबी ने मैदान जंग को जाके देखा, फिर हवा का रुख देखा, हवा का रुख भी आपने देखा, क्योंकि हवा के रुख पे अगर आप खड़े होंगे यानी आप हवा यहां को आ रही है आप इधर खड़े होंगे तो आपके तीरों में ताकत कम होगी, और अगर आप ऐसा लोकेशन ऐसी लोकेशन मुतय्यन करते हैं कि हवा आपके आपकी तरफ चल रही हो तो फिर आप जो तीर फेंकेंगे वो ज्यादा तेजी के साथ जाएगा। ये तक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा है, पूरे असबाब और बहुत कुछ है इस पे कहने के लिए। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तो ऐसी थी, और हम कहते बस अल्लाह कर देगा भाई, ये हो जाएगा खुद ही हो जाएगा खुद ही हो जाएगा, ऐसा नहीं है। जहां अकल इस्तेमाल करने का हुक्म दिया वहां भरपूर तरीके से अकल इस्तेमाल करनी है। जहां पाबंदी लगा दी ये करना है, दाढ़ी रखने का हुक्म दे दिया कि नहीं दे दिया, सही बुखारी सही मुस्लिम की हदीस है, इजार को टखनों से ऊपर रखने का हुक्म दिया, शलवार को इसको तकब्बुर करार दिया, बस आपसे अगर नहीं हो रहा तो आप शरीयत को तब्दील ना करो, बोलो भाई मैं गुनाहगार हूं, शरीयत को तब्दील मत करो। शरीयत में हुक्म है कि मर्द अपना इजार टखनों से नीचे नहीं ढांक सकता, हराम है, अल्लाह उसकी नमाज कबूल नहीं करते जिसका इजार टखनों से नीचे हो। औरत को अल्लाह ने हुक्म दे दिया पर्दा करे, दिया कि नहीं दिया बस कर ले, वो ये ना सोचे ये यूं होगा तो यूं होगा तो फलाना होगा। पांच वक्त नमाजों का हुक्म दे दिया कि नहीं दे दिया, जो अल्लाह ने हमें कह दिया उसमें हम अगर अकल की इस्तेमाल करेंगे तो हम में और काफिर में कोई फर्क नहीं होगा। और ये परले दर्जे की बेवकूफी भी है कि आप अपनी अकल को अल्लाह की अकल से ज्यादा समझ रहे हो। और जहां हमें कोई हिदायत नहीं दी हमारी राय पे छोड़ा है वहां हमने अकल का इस्तेमाल भरपूर तरीके से करना है, वहां पागलों जैसी मजजूबों की तरह जिंदगी नहीं गुजारनी है। तो इसलिए जो अल्लाह ने उसके रसूल ने अकलमंद की तारीफ की है, जब अल्लाह उसके रसूल ने बता दिया कि अकलमंद कौन है तो हमें अंग्रेजों की किताबों से यह जानने की जरूरत नहीं है। तो वो तारीफ क्या है फिर इंशाल्लाह वो अगले दर्स में बयान करेंगे, उस तारीफ को समझाने में काफी टाइम लगेगा, अभी तो सिर्फ आपको इस पर लाना था कि हम उसको माने जो अल्लाह उसके रसूल ने बताया। अल्लाह ताला हम सबको समझने की अमल करने की तौफीक अता फरमाए।
आशिफ गफ्फार साहब की हालत बहुत नाजुक है, आईसीयू रूम में है। दुआ फरमाए अल्लाह ताला उनकी को शिफा अता फरमाए। गुफरान अहमद साहब की वालदा का बाईपास है, उनके लिए भी दुआ की दरख्वास्त है। तारी तैयब साहब की वालदा बीमार है, उनके लिए भी दुआ करें। चलो भाई, आप हजरात से एक बात कहनी थी। वो हमारे यहाँ जमात आई हुई है, उसमें तुर्की से जमात आई हुई है, तुर्की के लोग भी हैं, तो आप लोग थोड़ा सा उनके साथ, खासतौर पर जो नौजवान तबका है, बैठ जाए तो उनकी हौसला अफजाई हो जाएगी। तुर्की का एक बहुत शानदार माजी है, 700-800 साल तकरीबन तुर्की ने आलम इस्लाम पर हुकूमत की है, और तुर्क खुलफा आलम इस्लाम की जो बागडोर थी वो तुर्कों के हाथ में थी, और उसके असरात पूरी दुनिया पे पड़े। जिहाद किया उन्होंने पूरी दुनिया में, खानकाहें बनी तसव्वुफ की लाइन से, वाज़ो नसीहत की लाइन से, दावत व तबलीग की लाइन से, बहुत अल्लाह ने तुर्कों से काम लिया है। 800 साल का अरसा कोई कम नहीं होता। फिर तकरीबन 1920 में मुस्तफ़ा कमाल पाशा अतातुर्क, जो बदबख्त आदमी था, उसने बगावत की और तुर्कों की खिलाफत का खात्मा हो गया। हरमैन पर भी तुर्की हुकूमत थी, मक्का और मदीना पे। हरमैन की बहुत, आपने तुर्कों की बनी हुई इमारत देखी होगी, अभी भी हरमैन में मौजूद है। तो इसलिए तुर्की से हमारा बड़ा पुराना ताल्लुक है, और अभी जो तुर्की का नया सदर आया है तैयब अर्दोगान, उसने बहुत ज़्यादा तुर्की में दीनी और मजहबी काम किए, और मुआशी लिहाज से भी तुर्की को बहुत मजबूत बना दिया उसने। उसके लिए भी दुआ किया करें, अल्लाह ताला उसकी उम्र बरकत दे और उस जैसे हम लोगों को भी नसीब करें। और इस वक्त तुर्की ने एक और बड़ा खानदानी काम किया है जो पूरी दुनिया नहीं कर रही, शाम के मुहाजरीन को पनाह देना। इतनी बड़ी मकदार में तुर्की ने शाम के मुहाजरीन को पनाह दी है कि ऐसा लगता है सदियों बाद हमें यह देखने को भी मिल रहा है कि कोई इस्लामी मुल्क मुसलमानों की मदद कर रहा हो। वरना बर्मा में फसादात होते हैं तो बांग्लादेश बॉर्डर बंद कर देता है, सारी दुनिया का यही हाल है। गैर मुस्लिम खोल देते हैं अपने बॉर्डरों को कि हमारे पास आओ, उनका ईमान छीन लेते हैं, उनको काफिर बना देते हैं। तुर्की अगर ये कुर्बानी ना देता तो शाम के लाखों मुहाजरीन का ईमान दाव पे लग जाता, इज्जतें लुट जाती उनकी, बहुत कुछ हो जाता। और तुर्की का सदर जो ये काम कर रहा है, वो उसमें जो उनको मुखालफत का सामना करना पड़ रहा है, वो भी उसी का हौसला है जिस तरह से उसने किया है। और बहुत जो फितना परस लोग हैं वो तुर्की में भी धमाके कर रहे हैं, आपने देखा होगा, ताकि तुर्की की हुकूमत का खात्मा हो जाए। बगावत भी हुई जो अल्हम्दुलिल्लाह नाकाम हो गई, वहां की आवाम भी उसी का साथ दे रही है। तो ये बड़ा शानदार मुस्तकबिल तुर्की का नजर आ रहा है। और इस वक्त दुनिया में तीन ममालिक इकट्ठे हुए हैं, पाकिस्तान, सऊदी और तुर्की, बाकी पूरी दुनिया इनके अगेंस्ट है। तो हमारे लिए इसलिए भी कि हम जो दोस्ती हुई है उसमें तुर्की भी हमारा साथ दे रहा है। वैसे तो चाइना भी साथ है, लेकिन चाइना का साथ चाइना वाला साथ है वो। तो ना चाइना की जैसे बनी हुई चीजें होती हैं, तो चाइना का साथ भी चाइना साथ है वो, तो उसका कोई भरोसा नहीं है, क्या कर दें। तो तुर्की बाकायदा, और तुर्की में जितनी पाकिस्तानियों की इज्जत पता है पूरी दुनिया में सिर्फ कहां है, सिर्फ तुर्की में, क्योंकि अभी वो उन्होंने देखा नहीं है पाकिस्तानियों को सही तरह से, नए नए जाना शुरू हुए। किसी जमाने में सऊदी अरब में पाकिस्तानियों की बहुत ज्यादा इज्जत थी, जो पाकिस्तानियों की हरकतों की वजह से खत्म हो गई। एक जमाने में हमारे जो बाप दादा जाया करते थे सऊदी अरब में, जितना पाकिस्तानियों को अच्छा समझा जाता इतना किसी को नहीं समझा, अब वो खत्म हो गई इनकी हरकतों की वजह से। मैंने खुद वहां देखा, नमाज के वक्त में शटर गिरा के अंदर बैठ के खाना होटल वाला कारोबार कर रहा होता है, तो ये फ्रॉड उन्होंने देखे। लेकिन तुर्की में अभी भी इज्जत होती है, क्यों होती है, इसलिए कि तुर्कों की हुकूमत को बचाने के लिए उलमाए देवबंद का बहुत बड़ा किरदार था, और हिंदुस्तान में आवाम ने उलमा की दावत पे लब्बैक कहा, और तुर्क हुकूमत को बचाने के लिए औरतों ने अपने जेवर उतार उतार के दे दिए थे। इतना बड़ा फंड गया था तुर्की में कि वो वहां की खिलाफत को बचाने के लिए। तो उनके बाप दादे बूढ़े लोग अब तक जानते हैं कि बर्रे सगीर के, उस वक्त तो पाकिस्तान इंडिया एक ही था, कि ये जो पाकिस्तान और इंडिया के मुसलमान हैं, इन्होंने तुर्की को बचाने की कितनी कोशिश की है। तो उनको याद है वो बातें, आप अगर तुर्की जाओगे तो आपकी वहां पर
इज्जत होगी, जाओ और फौरन वापस आ जाओ, रहो नहीं वहां पे, रहना शुरू किया तो जो इज्जत हो रही है खत्म हो जाएगी मादरत के साथ, सिवाय चंद एक लोगों की, जो हरकतें तब्दील हो नहीं सकती इल्ला माशाल्लाह। तो अब वो लोग आए हैं आपके यहाँ, तबलीगी जमात की एक बरकत यह है कि आपको पूरी दुनिया के मुसलमानों से अपने घर में बैठे बैठे अपने इलाके में मुलाकात हो जाती है। यहाँ जमातों में अमेरिका के लोग भी आ चुके हैं, जर्मनी से भी आ चुके हैं, चाइनीज भी आ चुके हैं, तुर्की वाले भी पहुंचा दिए अल्लाह ताला ने, क्या ख्याल है वो? वरना तुर्की वालों के शुक्रिया अदा करने के लिए आपको इतनी दूर जाना पड़ता, तो थोड़ा सा इनके साथ बैठ जाया करें, इनकी हौसला अफजाई मेरे, मैं भी कोशिश कर रहा हूँ, कल से बैठने की टाइम नहीं मिल रहा, मेरे जो शेड्यूल है वो इतना ज्यादा सख्त हो गया है कि बड़ी मुश्किल में मैं आजकल फंसा हुआ हूँ कि कौन से किस ऐसे होते हैं। मुलाकात के लिए मैंने आज एक साहब को टाइम दिया 1:15 बजे का, और मैंने दोपहर का जो आराम का जो वक्त है ना, क्योंकि मैं जाहिर अब तो नहीं सोने को मिलेगा, तो दोपहर का जो आराम का वक्त था वो 12:40 से लेके 1:14 का मैंने अलार्म लगाया है, क्योंकि 1:15 पे मुलाकात करनी है एक साहब से, तो अलार्म कब का लगाया, 1:14, पहले 1:13 का लगाया था, फिर ख्याल हुआ कि 1 मिनट और सो जाओ, 1 मिनट में पहुंच सकता हूं नीचे में मिलने के लिए, तो 1:14 कर दिया कि 1 मिनट और जरा नींद हो जाए तो अच्छा। तो ऐसा शेड्यूल चल रहा है 1:13 और 1:14 के हिसाब से, इशारिया निजाम पे आया हुआ मैं, ठीक है ना। तो अब इसलिए जो है ना, वो मुझे ना देखें कि ये इतने फजाइल बयान कर रहा है, इसने कितना टाइम दिया, हमें भी टाइम ज्यादा देना चाहिए, लेकिन वो पहले से कुछ ऐसी लगी मंदी तरतीब में बंधे हुए कि जितनी हिम्मत हुई कोशिश करूंगा, क्योंकि ये मैं मौका हाथ से जाना नहीं दूंगा कि इनसे मुसाफा हो और इनसे सलाम दुआ हो, तो आप लोग भी थोड़ा सा हिम्मत करके इनके साथ वक्त गुजारें ताकि इनकी हौसला अफजाई हो, ये हमारी जब आप वहां जाएं तो इज्जत करें फिर हमारी, अल्लाह ताला समझने की अमल की तौफीक अता फरमाए। तुर्क हुकूमत ने मुहाजरीन पर इतना खर्च किया कि इसकी करेंसी आधी हो गई है। जी हाँ बिल्कुल, उनकी करेंसी की कीमत गिर गई है, बहुत ज्यादा खर्च कर रहे तुर्क मुहाजरीन पर। लेकिन एक बात याद रखो, वही बात है कि मुसलमान जो है ना दिमाग नहीं इस्तेमाल करेगा, हम लोग इस मौके पर भी दिमाग नहीं इस्तेमाल कर रहे, मदद तो बहुत कर रहे हैं। मैं ये कहता हूं 15-16 लाख मुहाजरीन है, उनकी बेवा और यतीम बच्चों पर खर्च हो रहा है, अगर इन बेवाओं की वहां तुर्कों से शादी करा दी जाए तो इस फंड की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। अब बात वही घूम के आती है, लोग कहते हैं इसका दिमाग खराब हो गया है, शरीयत ने हल ये दिया है, सहाबा के दौर में भी हजारों हजारों औरतें एक एक वक्त में बेवा हुई हैं कि नहीं हुई हैं। अब बोलना बंद, जो हजरात जाना चाहे जा सकते हैं भाई, बयान खत्म हो गया, छुट्टी हो गई। सहाबा के दौर में ऐसा हुआ, एक लड़ाई में 10,000 सहाबा शहीद हुए हैं, 10,000 का मतलब 10,000 औरतें बेवा हुई हैं, बल्कि इससे भी ज्यादा। उस वक्त नहीं हुआ कि कहीं से चंदा मांगा गया हो, इसलिए कि जो बच गए थे उन्होंने उनसे शादियां कर ली। तो अब जो तुर्की में तुर्की की जमात आई हुई है, इनसे मैं कहूंगा ये हमारा पैगाम वहां तक पहुंचा दें कि भाई ये जो इतनी शामी मुहाजरीन औरतें हैं, इन औरतों को तकसीम करके इनकी शादियां करा दो, तो जिसके जो जिसकी बीवी बन के जाएगी क्या ख्याल है, वो उस पर भी खर्च करेगा, यतीम बच्चों को भी पालेगा, तो जरूरत रहेगी। 2-2 करोड़ के जूते तकसीम हो रहे हैं, 3-3 करोड़ के कंबल तकसीम हो रहे हैं, तो अल्लाह उसके रसूल ने जो हल बताया है वो क्या है भाई, किसी की कस्टडी में दे दो उसको, मालदार आदमी करेगा तो और ज्यादा फायदा है उसे। तो क्या तुर्की में इतने मालदार नहीं है कि वो 2 बीवियां पाल सके? हमारे यहां भी ऐसे मालदार है, घुन्ने बने रहते हैं, वहां वो है ही नहीं। खानका में एक आदमी 100-100 आदमियों को देख का खाना खिला रहा है, वो एक बेवा औरत को पालने के लिए तैयार नहीं है, और उसमें मर्द को फायदा भी मिलेगा, उसे एक बीवी मिल जाएगी, उसकी औलाद नस्ल बढ़ेगी, फिर उनको अपने मुल्क के लिए जवान मिलेंगे, जब बच्चे पैदा होंगे 10-15 साल में जवान हो जाते हैं, वो जवान मिलेंगे, वो अपने मुल्क के लोग होंगे, वो आबादी की कुव्वत बढ़ने से मुल्क की कुव्वत और ताकत बढ़ती है जवान बशर्ते के हों। तो ये सारी चीजें हैं, लेकिन हम लोग इन पे सोचते नहीं। अब इन पे जब ऐसा ना हो कि आप चंदा देना बंद कर दें, वो तो जब इस पे कोई सोचे ना सोचे, जब असल तरीका नहीं है तो जो उसके मुतबादिल है वही इस्तेमाल किया जाए। हम भी चंदा दे रहे हैं उनको, मैं भी उनके लिए तुर्कों के लिए पैसे जमा करता हूं, आप बेचता हूं ट्रस्ट में, तो पैसे तो जरूर दें, लेकिन असल हल ये नहीं है, असल वो हल है जो अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है, इसलिए ये वाले हल की तरफ तवज्जो देनी चाहिए ज्यादा। मगर मेरी तय्यब उर्दगान से मुलाकात हुई तो मैं उनको बताऊंगा, अर्ज करूंगा हजरत आप भी कर ले, 3 आप रख लें, 1 मुझे दे दें, एक ये सामने बच्चा बैठा हुआ है, ये बहुत अरसे से परेशान है, रिश्ता नहीं मिल रहा है इसको, तो 4 इसको दे दें, और
ऐसे हो जाएगा बड़े आराम से, भाई संभाल नहीं पाएंगे। लोग कहते हैं संभाल, एक्चुअली ये संभालना मुश्किल है। तो कितने लोग नहीं संभाल, 50% तो संभाल लेंगे ना, 50% को तलाकें हो जाएंगी, तो जिनको तलाकें होंगी उनसे फिर दूसरे कर लेंगे। ये थोड़ी को कोई भी दुनिया में ऐसा है नहीं जो संभाल ही ना पाए। एक फर्ज किया हुआ है दिमाग में, एक घुसा हुआ है, बस सोचना नहीं है किसी काम से पहले, करना है। तो इसलिए तरीके से अगर हो ना तो ये सारे मसले हल हो सकते हैं। मैं अभी भी उलमा से कहता हूँ, भाई वहां से बेवगान को यहाँ लाने के लिए कोई बात करो, यहाँ एम्बेसी में हुकूमती अलकारों से, जो इतनी खवातीन है, कब तक चंदे दोगे उनको? उनकी तो पूरी जिंदगी बर्बाद हो गई, कब तक चंदे देते रहोगे उनको? जवानियां बर्बाद हो गई। तो चंदों की जरूरत है या शौहर की भी जरूरत होती है? औरत को, बच्चे को, यतीम बच्चे को, सरपरस्त की भी तो जरूरत होती है। ट्रस्ट थोड़ी सरपरस्ती, वो तो ऐसे सरपरस्ती होती है जैसे कोई भेड़ चाल रेवड़ों को, जानवरों का। असल सरपरस्ती तो होती है कि उसको कोई सौतेला बाप मिल जाए। वो जब सर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो बेवा औरत से निकाह करके उसके हजरत अबू सलमा को पाला है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, तो ये सरपरस्ती है कि भाई वहां से इन खवातीन को लाया जाए और इनके निकाह कराए जाए। और या यहां नहीं ला सकते तो कहीं और उनके लिए नहीं, इस पर सोचा जा सकता है, मगर हम लोग इस पर सोचने के लिए तैयार नहीं। जो उलमा बेचारे सोचते हैं इन बातों पे, तो उनके वसाइल नहीं है, उनके पास ऐसे असबाब नहीं है कि उनकी बात आगे तक पहुंच सके। तो इसलिए हमारे मुआशरे में भी यही हल है। मेरे पास जब लोग आते ना, वो बेवा है, उसको चंदा है, बेवा है तो भाई तू शादी कर लेना उससे, चंदे क्यों मांग रहे हैं उससे? हाँ चंद, और नहीं हल कोई बिचारी की नहीं हो रहा है, कोई निकाह करने के लिए तैयार नहीं है, फिर आप उसको पैसे दें, ये दूसरे दर्जे में रखना चाहिए। अल्लाह ताला समझने की अमल की तौफीक अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।